मैं कुलदीप सिंह, सतगुरु प्रताप सिंह, हाईटेक नर्सरी से। आज हम बात करेंगे गार्डेनिया, पॉलिटेक्निक नेम है इसका, और आम लोकल लैंग्वेज में इसे किंग ऑफ फ्लावर कहते हैं या किंग ऑफ सुगंध, सुगंध का बादशाह कहते हैं, जिसे सुगंध राज के नाम से। इसकी खुशबू में बहुत ज्यादा फ्रेगनेंस, बहुत ज्यादा इसकी हाई अट्रैक्टिव खुशबू है इस प्लांट की। और ये जो फुली आउटडोर प्लांट है ये, और फुली आउटडोर लगेगा, फुल वेल वाटरिंग प्लांट है ये। और जो सुगंध के जो स्पेशली शौकीन लोग हैं उनके लिए स्पेशल प्लांट जो आपको हमारी नर्सरी से मिल जाएगा।